today we are going to interact with who has made us proud, every girl. Your dreams can come true. She proved it. None other than Miss India, Manya Singh. I feel so proud. I don't know, some boobs. I don't know, I'm feeling a little bit like taking your name, Manya Singh. Hope I'm sounding right, right? Yes. So let me first congratulate you by heart. Being a woman, by heart, I want to congratulate you and welcome you and say thanks that you're giving your precious time. I know your schedule was fully packed. And thanks to Miss India team. I need to thank them, yes. Really. And the managers who are coordinating day and night. So let's start the interview, Manya. First, tell me, how are you? How's your day started? I slept like a doll. I slept like a small kid. आराम से एकदम सुकून वाली नींद. उसके बाद मॉर्निंग में उठी, ब्रेकफास्ट किया मैंने टाइम से, देन आई स्पोक टू माय पेरेंट्स, देन आई थैंक्स टू द गॉड. लाइक हमारे वहां गणपति बप्पा हैं, मैं उनकी पूजा की, उन्हें थैंक यू बोला, और देन सेट ऑन माय मेकअप स्टूल एंड मेकअप एवरीथिंग डन एंड आई एम हियर राइट नाउ. ओह, यू आर लुकिंग गुड, नो डाउट इन दैट. थैंक यू. मानिया, हम सब जानना चाहते हैं, ये साउथ के फैंस के लिए है, हैदराबाद फैंस के लिए है ये आपका इंटरव्यू. I just want to know, how was your childhood? क्या मतलब always यही था, बच्चों को हमेशा होता है यार मैं तो डॉक्टर बनूंगी, मैं तो टीचर बनूंगी, डांस करूंगी, ये करूंगी. मतलब what kind of a girl you are? I can feel you're a very jolly and bindas type girl. That I can feel. नहीं, मैं kind, I was very jolly with my parents, but outside the house I was very introvert. Like बचपन से ही मेरे से ज्यादा कोई बात नहीं करता था. मैं चुपचाप अकेले बैठी रहती थी, मुझसे कोई बात क्यों नहीं करता था. मैं मम्मी से आके पूछती थी, मम्मी मैं डस्की हूँ इसलिए मुझसे कोई बात नहीं करता. मम्मी थी, कान्हा जी भी डस्की थे, भगवान भी डस्की थे, उनके लोग पूजा करते हैं ना, तो तुम भी एक दिन ऐसे बनोगे, सब तुमसे बात करने आएंगे. एंड नाउ आई रियलाइज, यस, एवरीबॉडी वांट्स टू टॉक टू यू, वांट्स टू गेट एसोसिएटेड विद यू. यू हैव मेड दैट मार्क. Your inspiration, no doubt. So, फिर कैसे रहा आपका childhood, like friends बनाना, फिर अपने college के days, क्या याद करते हो आप इस time पे? Like how your friends respond you when they know, oh Manya, you did a great job. How they reach you, like how the calls are coming to you? Since childhood, I didn't have any friend, but now I had my friend during my, when I joined a job in 11th standard call center, I got my one friend, Shaheen Sheikh. तो वो 11th स्टैंडर्ड से लेके आज तक मेरी फ्रेंड है. तो व्हेन आई वन एंड व्हेन आई वेंट फॉर माय होम कमिंग ठाकुर कॉलेज में, तो वो आई आस्क्ड हर, आर यू सैटिस्फाइड? शी वाज लाइक, नो, यू हैव टू वर्क हार्डर नाउ. ओके, सो शी इज स्टिल नॉट हैप्पी. शी हैड लाइक, शी वाज लाइक, यू डिजर्व मोर बेटर, सो जस्ट वर्क हार्ड एंड मेक दिस क्राउन वर्थ. True. So, Manya, मतलब बचपन में कैसा था? Like, you used to dance, you admire some of the actor or actress, you used to copy. कुछ favorite हैं आपके? Trust me, my childhood was completely simple and I have never done all this stuff. Like, मेरे लिए, I come from very humble background, so yeah. Since childhood, I knew that what's my responsibility is. And मैंने कभी बच्चों की तरह react ही नहीं किया. हाँ, मैं थोड़ी बहुत मस्ती करती थी जो मैं अपने पेरेंट्स के साथ ही करती थी. उसके बाद कॉलेज और पढ़ाई, स्कूल्स और पढ़ाई में मूवीज वगैरह तो देखते होगे, लाइक यू लाइक सम एक्टर और एक्टर, एक ड्रीम रहता है ना हर किसी का. हाँ, मुझे बचपन से शाहरुख खान बहुत पसंद थे, तो मैं उनको बहुत देखती थी. अब मेरे ख्याल से शाहरुख खान सर का फोन तो आना चाहिए मान्या को. सो मान्या, एक बात बताओ, लाइक यू नो Everywhere I'm seeing your interviews, जहाँ आपकी एक struggle story बहुत inspired कर रही है बहुत girls को, बहुत families को, तो आप कैसे मतलब react करते हो जब आपको कहते हैं यार she really struggled hard? क्या story होती है वो? कुछ और आप add करना चाहो, you want to share with us? You know, every time when I share my struggle story or my past, whatever I had in my life, I feel very proud that whatever I am because of that. और बहुत सारे टाइम में मुझे ऐसा फील हुआ था कि मैं ही क्यों, मुझे ही इतनी क्यों प्रॉब्लम्स होती है. देन नाउ आई रियलाइज कि इतनी सारी प्रॉब्लम भगवान ने अपने फेवरेट बच्चों को ही देते हैं, क्योंकि उनका प्लान बड़ी चीजों के लिए होता है. सो योर, इफ योर ड्रीम इज बिग, यू विल गेट द हार्डर लाइफ. So you have to be hardest on your life. But Manya, my question is, when you were going into modeling,
पेरेंट्स को कन्विंस करना लिटिल बिट डिफिकल्ट लाइक पेरेंट्स के लिए बिकॉज यू हैव टू गो आउट ऑफ द बॉक्स योर व्हाट यू आर डूइंग इज सो कैसा रिएक्शन रहा व्हेन यू शेयर दैट आई वांट टू मेक माय करियर इन दिस योर डैड और मॉम हाउ दे रिस्पोंडेड टू यू हाउ दे सपोर्टेड यू और क्या उनके रिएक्शंस थे इफ यू कैन शेयर विद अस मेरे पेरेंट्स को मैंने बताया नहीं था ऑलमोस्ट एक साल तक तो मैंने उनको नहीं बताया था कि मैं मुझे मॉडलिंग मुझे मिस इंडिया बनना है क्योंकि मॉडलिंग मेरा कभी भी वो जोन नहीं था बट मैंने मॉडलिंग ज्वाइन की थी सीखने के लिए व्हेन आई वेंट इन मॉडलिंग आई स्टार्टेड ऑब्जर्विंग पीपल एंड आई स्टार्टेड लर्निंग फ्रॉम देम दैट हाउ टू ड्रेस हाउ टू मेक हाउ टू डू योर ओन मेकअप हाउ टू बी वेरी फ्लक्चुएटेड एंड हाउ टू बी कंफर्टेबल इन फ्रंट ऑफ कैमरा So I learned everything from modeling. So I'm glad that I went into that. And in second year, when I was in graduation, I confessed in front, like मैंने अपने parents के सामने ऐसे confess किया कि मुझे Miss India बनना है और मेरे पापा ने बोला heels को bag में रख के घूमना मत सरस्वती की पूजा होती है. Wow, very good. So फिर जब आप जाने when you were like selected and going for Miss India, कैसा रहा? फिर कैसा था उनका मतलब कि जा रही है लड़की तो जा रही है अब. So, जब मैं अपने जोनल राउंड के लिए सिलेक्ट हुई थी मिस उत्तर प्रदेश के लिए टॉप फाइव में तभी मेरे पेरेंट्स को भरोसा नहीं था कि ठीक है जब मैं मिस उत्तर प्रदेश जीतने के बाद मैंने उनको कॉन्फर्मेशन दिया था मैंने अपने पापा को कॉन्फर्मेशन दिया था कि मैं जीत गई मेरी मम्मी को सब कुछ पता था लेकिन मेरे पापा काफी सरप्राइज हो गए और खुश हो गए बोले कि अब मैं खुश हूँ आगे जो भी होगा भगवान पे छोड़ देना और मेहनत करना तो ही वॉज वेरी श्योर मेरे मिस उत्तर प्रदेश जीतने के बाद वो श्योर हो गए कि मैं मिस इंडिया जीत जाऊंगी मतलब बहुत बड़ा आशीर्वाद और सपोर्ट था फादर का मतलब जिस तरह से उन्होंने बोला और आपको वो एक्सप्रेशंस याद है व्हेन यू जस्ट योर नेम वाज हर्ड आई शो यू दैट एक्सप्रेशन आर यू सीरियस ऐसे में ओके चलो एंड आई वाज क्राइंग यू स्टार्ट क्राइंग दैट कम्स नेचुरली एंड आफ्टर दैट पहला फर्स्ट कॉल किसका अटेंड किया बिकॉज़ यू मस्ट बी गेटिंग लॉट ऑफ कॉल्स आई नो After winning, मेरे पास मेरा फोन ही नहीं था फोन ही नहीं था सो फर्स्ट होम यू टॉक्ड मम्मी पापा को बिकॉज दे वर वेटिंग तो मैंने बोला मम्मी मैं जीत गई तो मम्मी बोली हाँ मुझे पता है मैंने अरे वेट कर लेते यार मेरे बताने का सो कैसा रहा पूरा एक्सपीरियंस मिस इंडिया का बहुत स्ट्रगल रहा होगा अब मेरा ये क्वेश्चन है यार मतलब मिस इंडिया के बाद मोस्टली अलग स्टेप होता है नाउ यू विल बी रिप्रेजेंटिंग इंटरनेशनली सो आफ्टर उसके लिए पूरी जो तैयारी रहेगी उसके लिए कितना यू आर गेटिंग प्रिपेयर्ड आई एम वीएलसीसी फेमिना मिस इंडिया 2020 रनर अप तो मैं अभी तक तो कोई डिसाइडेड नहीं है कि मैं इंटरनेशनली जाऊंगी कि नहीं बट अभी भी ऑर्गेनाइजेशन उसमें लगी हुई है कि मुझे कौन से इंटरनेशनल पैजेंट में जाना चाहिए मेरे एलिजिबिलिटी के हिसाब से तो अगर ऐसी मुझे कोई अपॉर्चुनिटी मिलती है इंडिया को रिप्रेजेंट करने को और वहां बोलने मान्या सिंह इंडिया आई एम गोइंग टू गिव माय 100% बिकॉज मुझे पता है कि सिर्फ मैं इंडिया को रिप्रेजेंट नहीं करूंगी मैं हर एक इंडिया में रहने वाले ही नहीं सिर्फ विश्व में रहने वाले हर एक लड़की और लड़के को रिप्रेजेंट करूंगी जो चाहेंगे कि अगर मान्या वहां पहुंच सकती है तो हम क्यों नहीं ट्रू सो मान्या ये कुछ ऑप्शंस थे लाइफ में कि अगर मिस इंडिया नहीं तो कुछ और बनेंगे और आगे क्या फ्यूचर में है कुछ और ऑप्शंस आपने अपने लिए यू हैव ओपन डोर्स फॉर यू मोस्टली बॉलीवुड होता है टॉलीवुड यू वुड लाइक टू सी यू इन तेलुगु मूवीज आल्सो तो इफ समथिंग वर्क्स आउट फॉर यू विल यू बी ओके विद दैट ओपन टू दैट पहले क्वेश्चन का आंसर देती हूं मैं पहले आपने बोला था कि मिस इंडिया जब फिनाले था मेरा तो फिनाले के जस्ट पहले मैं बहुत रो रही थी मैं मुझे खुद में ही बहुत रोना आ रहा था तो आई वॉज क्राइंग मैं अलग सब लोगों का मेकअप हो रहा था मैं साइड में जाके रो रही थी और काफी शांत थी मैं उस दिन बहुत ज्यादा काम खुद पर रखा था मैंने अंदर तूफान था लेकिन चेहरे पे बहुत ज्यादा काम था मेरे मुझे इस बात का अलग से एक डर था कि आज मेरे लाइफ का सबसे बड़ा दिन है और एक इंसान होने के नाते कहीं ना कहीं अपने अंदर एक डाउट होता है कि अगर ये नहीं हुआ तो मेरे पास कोई प्लान बी नहीं है मैं किसके पास जाके क्या करूंगी बट एक चीज थी कि जब तक नहीं होगा तब तक ट्राई करूंगी तो ये प्लान बी मेरे पास कभी नहीं था लाइक एवर सिंस मैंने 16 साल की उम्र में देखा कि मुझे मिस इंडिया बनना है और तब से लेके आज तक मैंने कभी ये नहीं सोचा कि अगर मिस इंडिया नहीं तो कुछ और मेरे फ्रेंड्स लोग भी मुझे बहुत लोग बोलते थे कि मान्या आपको एक चीज ऐसी करनी होगी कि अगर ये नहीं तो कुछ और तो मैंने नहीं लाइक आई डोंट नो आई जस्ट हैव बहुत पहले से कि ये ही सिर्फ तो मुझे मेरी फ्रेंड मेरी बेस्ट फ्रेंड शाहीन वो बोलती थी कि अगर मान्या इफ इन केस भगवान के उसे अगर नहीं हुआ तो तू जी पाएगी तो वो बात ना हमेशा मुझे दिल पे लगती थी कि बट एक बार अंदर से आवाज आती थी
कि नहीं यार क्यों नहीं होगा, जो मिस इंडिया बनती है वो भी तो एक लड़की ही है, मेहनत तो उसने भी की होगी. तो हमेशा से खुद पे भरोसा रखा कि मैं बनूंगी चाहे कुछ भी हो जाए. तो और सेकंड क्वेश्चन का आंसर, अभी आने वाले समय में मुझे कोई भी अपॉर्चुनिटी मिलेगी कोई भी प्रोफेशन से, कोई भी इंडस्ट्री से, मैं अपना बेस्ट दूंगी, क्योंकि मान्या पता है मान्या अपनी जान दे देती है चाहे कोई भी काम हो उसमें. तो क्योंकि मुझे पता है कि आने वाले समय में मैं जो भी करूंगी लड़कियां देखेंगी, सिर्फ लड़कियां नहीं हर एक इंसान देखेगा कि मान्या क्या कर रही है. बिकॉज नाउ आई एम पब्लिक फिगर एंड आई हैव बिकम अ रोल मॉडल फॉर अ पीपल एंड आई एम ब्लेस्ड एंड ग्रेटफुल फॉर दैट. तो आई हैव सम रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड कि मैं ये जो क्राउन है ना इसकी इसकी मान और शान रखू, और मैं जो भी करूँ लोग उससे सीखे और बोले कि अगर मान्या कर सकती है तो मैं भी कर सकता हूँ. अच्छा, या कर सकती हूँ. वेरी गुड. आई मीन एक ऐसी बात, मॉर्निंग में आप उठे और आपने एकदम अपना सोशल मीडिया ओपन किया हो एंड यू गॉट द बेस्ट कॉम्प्लीमेंट, और फिर तीन चार दिन तक यू लॉस्ट योर स्लीप, ऐसा हुआ क्या? बिग सेलिब्रिटीज आर गिविंग यू कॉम्प्लीमेंट बट यू आर लाइक शॉकिंग रहता ना, ओ दिस क्रिकेटर हैज गिव मी द कॉम्प्लीमेंट, दिस एक्टर और यू नो दिस नोन पर्सनैलिटी हैज अप्रिशिएटेड मी. सुबह उठते ही जब मैं जीती तो फिर नेहा धूपिया मैम ने पोस्ट डाला था एंड शी मतलब उन्होंने स्टोरी लिखा था, उसमें लिखा था मान्या. एंड वो चीज मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी क्योंकि आपको पता है मैं यहाँ पे लाइक 2020 में आने से पहले मैंने हर बार देखा, और नेहा धूपिया मैम ने जब भी कोई विनर होता तो कितनी खुश होती थी, और वो खुशी मुझे चाहिए थी कि नेहा मैम के मुख पे मतलब चेहरे पे दिखे जब मैं जीतू. तो लाइक जब मैं रनर अप अनाउंस हुई तो वो काफी ज्यादा भावुक हो गई और कुछ ज्यादा ही खुश थी, और मुझे वो खुशी देख के ऐसा लगा कि मेरी माँ खड़ी है और मैंने उनके पैर छुए वहां जाके. क्योंकि वो ड्रीम था मेरे लिए कि नेहा मैम मेरे लिए खुश हो, और वो खुश थी, और मुझे सबसे बड़ी खुशी हुई कि मान्या आपने सिर्फ क्राउन अपने लिए नहीं जीता है, उन लड़कियों के लिए जीता है जो चाहती हैं कि नेहा मैम के सामने आके मिस इंडिया में खड़ी हो. सो आप मुझे बताओ, व्हेन यू आर प्लानिंग टू कम हैदराबाद एंड आई विल टेक यू आउट फॉर शॉपिंग एंड फॉर बिरयानी. हैदराबादी बिरयानी मैंने सुनी है बहुत अच्छी है. तो मैं सोच रही थी, ऐसे मैंने सोचा था पहले का प्लान कि अगर ऐसा कुछ नहीं होता है तो मैं थोड़े वीकेंड्स के लिए हैदराबाद जाऊंगी. बट वो मेरा प्लान सेम रहेगा, अगर मुझे थोड़ी सी भी टाइम मिला लाइक 2-3 दिन का तो आई विल डेफिनेटली गो हैदराबाद बिकॉज I want to eat that Hyderabadi biryani. और वहाँ पे कुछ मार्केट से जो एक साथ लगते हैं बहुत सारे ज्वेलरीज एंड ऑल मिलते हैं. I wanted to buy something. Oh yes. So you never went to Hyderabad? Never in your life? Never, never. You just said like you have some of your friends or relatives here. Yes, but I've never been there. It's like it will be very first time. If I'm going, I'll be the first time. हाँ, हैदराबाद में जा रही हूँ. So अब तो वेटिंग है मुझे. कैच करना है, पहला नंबर मैं आपको दे दूंगी, आ जाना हैदराबाद और मैं आपको आऊंगी रिसीव करने. डन, वी हैव टू डू दैट. डन डन. एंड मान्या, टेल मी वन थिंग मोर, व्हाट अबाउट योर दिस सिंगिंग? आई हैव हर्ड लाइक यू सिंगिंग, डांस में तो यू आर लाइक वेरी मच इंटरेस्टेड. सो आई डांस वेल बट आई कांट सिंग. बट एक इंस्पिरेशनल सॉन्ग रहा है कभी लाइफ का, जो कहते हैं ना जब व्हेन यू गेट डल एंड वो सॉन्ग व्हेनेवर यू हियर एक वाइब्रेशन स्टार्ट हो जाती है बॉडी में, कभी कुछ लाइफ का एक सॉन्ग रहा है? हाँ, एक सॉन्ग मैं हमेशा से सुनती हूँ, अब तेरी बारी है, मैरी कॉम का. झुके तेरे आगे सर तेरी गोद, लाइक ऐसा ये पूरा सॉन्ग है. उठ जा अब तेरी बारी है, सलाम इंडिया. नो यू डोंट वांट टू सिंग विद योर ब्यूटीफुल वॉइस, एक ट्राई तो करना चाहिए. आई सीरियसली आई कांट सिंग, लाइक आई एम नॉट इवन बाथरूम सिंगर. ओके, नॉट अ बाथरूम सिंगर. Okay. And what are your favorite movies recently? I know 1 year se to you'll be full busy with Miss India contest, but you have watched and you are waiting. Ki yaar, up to now, I wanted to do these three things. So what are the three things you want to do and your favorite movies, you tell? Three things I want to do. I want to, personally, I want to go Kedarnath. Kedarnath and Golden Temple. And here Siddhivinayak and Mount Meru. Okay. So this is in my checklist. Whenever I'll go out for me, definitely I'll visit. And agar Bhagwan ne bulaya to Kedarnath to zarur jana hai. Or Golden Temple. And second thing will be that
I want to eat so many things all together. Okay. Craving. What food, what dish you are waiting to eat now? Proper ghar ka khana, like dal, chawal, roti, sabzi, mummy ke haath ka, and ice cream. Jo aap Mumbai aaye ho kabhi? Bahut baar. आपने वो आइस क्रीम खाई है जो रोड पे बेचते हैं, मतलब ठेले में ऐसे स्कूप से निकाल निकाल के, वो उसको बोलते हैं, हाँ, उसमें कुल्फी लगाते हैं और वो खूब सारा वो डालते हैं, मैं नाम उसका, बहुत टेस्टी होती है वो, मुझे भी नहीं पता, लेकिन वो कुल्फी फलूदा, हाँ कुल्फी फलूदा, यस वो खानी है मुझे. एंड थर्ड थिंग विल बी डेफिनेटली कि मैं अपने गांव जाऊं, और क्योंकि उन लोग की वजह से ही मैं जीती हूँ, तो आई वॉन्ट कि वो एक बार मुझे देखें, एंड दे आर वेटिंग फॉर मी. एंड मैं अपने पेरेंट्स से तो मिल चुकी हूँ, उनकी खुशियां देख ली है मैंने. और पिक्चर बता दो जल्दी, योर फेवरेट कुछ मिस इंडिया से बिफोर यू वॉच्ड एंड नाउ यू वांटेड टू वॉच, वेटिंग टू वॉच. मेरी कोई ऐसे स्पेसिफिक फेवरेट नहीं है, बट स्टिल मैं हमेशा से मिस इंडिया के पहले देखती थी, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता था, वो मूवी थी मैरी कॉम, लाइक शी हैज बीन वर्किंग अलॉट, दंगल देखा मैंने, फिर इसका सीक्रेट सुपरस्टार, ये सारी मूवी हमेशा से ही मेरे चेकलिस्ट में रही है, तो हमेशा मैं देखती हूँ. And I get those motivation from those movies. So trust me, if you are like, अगर आप movies देखते हो ना, ऐसी kind of movies, तो आपके अंदर एक fire हो जाता है. True. And whenever I see those movies, मैं रोने लगती हूँ. True, true. And what यार, अभी we always celebrate Women's Day करके, you know, as Women's Day come. Personally, how you take this? Because you been experiencing everything, being a girl, being a woman, the struggle, you have crossed all that stages, like. अभी तो आगे बहुत बाकी है देखना, बट व्हेन वुमेन्स डे कम्स, क्या माइंड में आता है जब लोग सेलिब्रेट कर रहे होते हैं? आई बिलीव हर एक दिन वुमेन्स डे होना चाहिए, और नॉट जस्ट अ वुमेन डे, एक्चुअली ह्यूमंस डे होना चाहिए, आई कैन से दैट. और वुमेन्स डे हम अप्रिशिएट करने के लिए मनाते हैं कि एक एक औरतों को उन्हें अप्रिशिएट किया जाए, क्योंकि औरतें सिर्फ एक काम नहीं करती हैं, उनके घर की जिम्मेदारी होती है, बच्चों की जिम्मेदारी, बाहर के काम की जिम्मेदारी, लोगों को संभालने की जिम्मेदारी, तो मल्टीटास्किंग होती है, उनका पावर सेलिब्रेट करते हैं. बट मुझे ऐसा लगता है कि हर एक दिन उनका होना चाहिए, और ना जस्ट ना ही जस्ट लाइक 8th of March आप हम वुमेन्स डे मनाए, बट एवरी डे वी शुड सेलिब्रेट वुमेन एंड जस्ट रिस्पेक्ट देम. आई थिंक हमें एक ही चीज जरूरत है, औरतों को सिर्फ एक ही चीज चाहिए, उनकी उनको रिस्पेक्ट करना, उन्हें लक्ष्मी देवी सरस्वती मदर मेरी जैसे भी आप मान सके मानिए, और उनकी इज्जत करें, उन्हें प्यार दें, उनसे उनको और कुछ नहीं चाहिए. शी लाइक मुझे नहीं लगता कि औरत कुछ और मांगती है इससे ज्यादा, प्यार और इज्जत के अलावा. बहुत बड़ी बात बोली मान्या आपने. जस्ट एक लास्ट में एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगी, व्हाट लव एंड मैरिज डिफाइंस फॉर यू? ओके, बिकॉज़ लव एंड मैरिज हर एक गर्ल की लाइफ में आता ही है, सो व्हाट इन योर परसेप्शन यू डिफाइन लव क्या है और मैरिज क्या है मान्या के लिए? शादी मेरे लिए एक ऐसी चीज है कि एक दूसरे का साथ देना, और एक दूसरे को समझना, और एक दूसरे को अपलिफ्ट करना, ना कि नीचा दिखाना एक दूसरे को. और वो कहते हैं ना, 7 जन्म का साथ होता है जब वो फेरे लेते हैं, तो मुझे नहीं लगता कि शादी एक सिर्फ नाम के लिए होनी चाहिए. एक ऐसा पवित्र रिश्ता होता है जो लोग मंत्रों से बांधने से ज्यादा आत्माओं से बांधना चाहिए. तो मेरे लिए शादी ये करती है कि अंडरस्टैंडिंग, रिस्पेक्ट एंड लव. एंड प्यार मेरे लिए ये होता है कि आप एक दूसरे को जितनी ही इज्जत देंगे और रिस्पेक्ट करेंगे, उतना ही प्यार बढ़ते जाएगा, क्योंकि बहुत मुश्किल होता है एक दूसरे को समझना. तो जिस दिन आप सामने वाले को समझने लगे और उसकी इज्जत करने लगे खुद से ज्यादा, वो ही प्यार है, और खुद की इज्जत करना ना भूलें. True, true. So love matters to you, right? Love it is. मैं अपने पेरेंट्स को बहुत प्यार करती हूँ. No doubt in that. वो दिख रहा है. I can see in your face. So we just want to end up by knowing a line, जो inspiration मान्या की line है. Personal. No other, वो पिक्चरों के डायलॉग्स नहीं, कुछ नहीं, एक खुद के रहते हैं ना, चल मान्या निकल, चल मान्या कर. मेरे बहुत ऐसे इंस्पिरेशंस रहते हैं, तो कभी पर्सनल ही ऐसे है. सो कभी ऐसे बूस्टअप किया, अंदर की लाइन दियो अंदर से अपने आप को मोटिवेट करने के लिए? बहुत सारी लाइंस हैं, क्योंकि मुझे ना YouTube पे वीडियोस देखना काफी पसंद है, तो मैं हमेशा से मोटिवेशन वीडियो देखती थी. तो एक मैंने बहुत पहले वीडियो देखा था और काफी करीब था वो मेरे, कि तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है, तू चल,
तेरे वजूद को, समय को भी तलाश है. वाह, इट मींस यू राइट आल्सो, कुछ लग रहा है मुझे. या माय फेवरेट कोट इज बी द मास्टर ऑफ योर ओन डेस्टिनी. ट्रू ट्रू ट्रू. बट यू लव राइटिंग एंड लाइक समथिंग आई डू लव राइटिंग, बट मतलब मैं लिख लेती हूँ और वो मेरे दिमाग में रहता है, क्योंकि जो भी निकलता है दिल से निकलता है. तो मैं अपने बुक्स में लिखती हूँ और जब मुझे कुछ एक्चुअली चाहिए रहता है तो मैं अपने बुक्स में देखती हूँ और फिर इट्स लाइक पंप अप फॉर मी कि चल मान्या निकल. देखा, मेरे को पता था ये मान्या बोलेगी. दैट वॉज वंडरफुल टॉकिंग टू यू मान्या, गिविंग योर प्रीशियस टाइम. आई एम जस्ट वेटिंग टू सी यू इन हैदराबाद. थैंक यू फॉर हैविंग मी. थैंक यू सो मच. गो फॉर शॉपिंग एंड एवरीथिंग विद यू. For sure, for sure. You have to meet me, okay? And thank you so much, Mani, okay, talking to us. Thank you so much. Bye. Take care. Bye. Namaste. So that was a wonderful interaction with Miss India runner-up, Mania Singh. Keep watching ABN Andhra Jyoti.